औरतों को जो तकलीफ़ें होती हैं वो नीचे की तरफ दबाव बड़ा नुमाया होता है और इसलिए प्रोलैप्स के लिए ये अच्छी दवा है जब महसूस हो के आज़ार लटक गए हैं और नीचे की तरफ मसल्स की कमज़ोरी की वजह से दबाव पड़ रहा है स्कुलस इस इसके लिए बहुत अच्छी दवा है लेकिन इसमें और सिमिसी फ्यूजा में ये अलामत मुश्तरक है लेकिन एक फ़र्क है जो पहचाना जाता है उसमें जो नीचे की तरफ दबाव है ये दाएं बाएं मुंतकिल होता है और कूलों पर असर डालता है एक्टिया रेसी मूसा सिमसी पूजा में ये इलामत है लेकिन उसमें भी दबाव नीचे की तरफ ज़रूर होता है सिमसी पूजा की यह इलामत इतनी अहम है कि बाद औरतों को जब वज़ वजह हमल के वक्त तकलीफ़ें होती हैं उस वक्त ये इलामत ख़ास इसकी पहचान बन जाती है बाद औरतों को और खूस कमज़ोर असाब की बच्चियों को दर्द उठती है दो तिहाई नीचे चली जाएगी तो फिर बच्चे को बाहर धकेलने में मदद करने की बजाय वो अचानक दाएं बाएं फैल जाती है और कूलों पर ऐसा असर डालती है कि उस पर स्पजम हो जाता है और ये बात मैं उस पर तो पहले बयान नहीं कर सका था जैसे ये भी मुझे याद अब आ गया है कि इसका स्पेजम से भी ताल्लुक है मस्कुलर स्पेजम जहाँ आपको ये अलामत बताई थी कि जिस करवट लेटता है मरीज वो पट्टे फटकने लग जाते हैं मैं पता है किस बात किस दवाई की बात कर रहा हूँ एक्टिया, रेसी मूसा पूजा अब दूसरी दवा में आ गए तो इसलिए कंफ्यूजन ना रखें अपने जहन में दोबारा मैं एक्टिया रेसी मोरसा यानी फ्यूजा की बाजर आमते आपको याद दिला रहा हूं उनमें से एक ये है कि जिस करवट इन औरत लेटती है उस करवट के पठे खास तौर पर फड़कने लगते हैं और बेचैनी हो जाती है लज्जातारी हो जाता है लेकिन वो जो फड़कना है उसका तल्लुक स्पैजन से ही असल में ऑफ एंड डाउन स्पैजन कहते हैं तशनुज तो बाद तशनुज ऐसे होते हैं जो आके ठहर जाते हैं और पकड़ी रखते हैं बाल हैं जो आकर चले जाते हैं बार बार यूं पल्स की तरह यूं हरकत करते हैं इसका तशनुज इस किस्म का है लेकिन होता चला जाता है और हटता नहीं जब तक इसके सही इलाज न किया जाए हम वज हमल के बाद जब बच्चा पैदा होना हो उस वक्त इसका तशन्ुज कूलों में वाक्य होता है दर्द नीचे की तरफ गई अचानक रास्ता बदल के दाएं और बाएं चली गई और कूलों में बड़ा शदीद तशनोश होता है तो डॉक्टर को ले डॉक्टर को बातें बातें भूल जाती हैं वो फौरन रब करके उस बच्ची को तशन दूर करने की कोशिश करती हैं उस वक्त एक खुराक अगर इसकी दे दी जाए तीस या दो सौ ताकत में तो बात सिर्फ एक ही खुराक से अल्लाह के फैल से सब दर्दें नॉर्मल हो जाती हैं कॉलोफाइलम भी इस मौके पर याद रखनी चाहिए कोलोफाइलम में ये बात है कि वो जब दर्दें नीचे की तरफ जाती हैं तो असल मकाम पर जहाँ से उसको बच्चे के धकेलने वाले मसल्स पर जाके उसको ख़त्म होना चाहिए और वो आगे हरकत पैदा करें वो रानों के दाएं बाएँ से नीचे उतर जाती हैं एक्टिया की दर्दें फैल कर कूलों की तरफ आ गई और इसकी दर्दें नीचे उतर के रान के अंदर से दाएं बाएं फैल जाती हैं और मुंह नहीं खुलता जिसकी वजह से शरीर तकलीफ होती है आमतौर पर डॉक्टरों ने यह लिखा है कि कोलोफाइलम में रिलैक्स्ड मसल्स होने की वजह से ये होती है ये, ये तकलीफ होती है मगर मेरा तजर्बा यह है कि रिलैक्स्ड वाली बात दुरुस्त नहीं है रिलैक्स्ड अगर मुस्तकिल हालत हो यानी यूट्रस गिरा रहे सासाप कमज़ोर हों खूस ऐसी औरतें जिनको शुरू प्रेगनेंसी में एबॉर्शन हो जाती हो क्योंकि रेहम के मसज में और मुतल अज़िलात में इतनी ताकत नहीं होती कि वो संभाल सकें और ऐसी औरतों में प्रेगनेंसी होती भी बहुत मुश्किल है अगर इस किस्म की औरत को कॉलोफालम दी जाए तो वो मुफीद है लेकिन बच्चे की प्रदाश के वक्त ये उसकी शक्ल नहीं होती जिस तरह अरगट अर्गट देने से बार दफा मुंह बंद हो जाता है यूटस का और बड़ी शिद्दत से बंद होता है कॉलो में ये इलामत है एक दफा सिंध में मुझे वाक्य पेश आया था इस तरह कि जलसे के दौरान एक आदमी रोता पीटता आ गया रात अंवर की बात है रात लेट जलसा हो रहा था हमारा ग्यारह बारह बजे और उसने शोर मचा दिया कि मेरी बीवी मर रही है दुआ करो फौरन सारे दुआ करो फोर हमने तो दुआ भी की और मगर उसको पहले मैंने एक नुस्खा दिया मेरे मेरे पास सफरी जो दवाखाना छोटा सा साथ रखता था उसमें कॉलोफाइलम थी मैंने उससे पूछा तो उसने कहा वो मुंह बंद है जकड़ा हुआ है और दर्द मैंने कहा किस तरह जाती है उसने ये बता दिया कि टांगों में ज्यादा तकलीफ जाती उसकी दवा दी और चंद मिनट के बाद मैं 10-15 मिनट के अंदर डेफिनेटली इतनी जल्दी हंसता खेलता हुआ हाथ में प्लेट में मुर्गी रखी सोफे के तौर पर लेके आया कि माशाल्लाह मोटा ताजा प्यारा बच्चा पैदा हो गया है, और कोई तकलीफ नहीं अगर सही दवा दी जाए तो होम्योपैथिक ऐसे मौकों पर गैर मामूली फायदा देती है ऑपरेशन से बचा लेती है बाद दफा अगर सही दवाई ना मिले तो ऐसी बच्चियों की मौत वाक़ हो जाती है एक दफ़ा आसपा बेगम गई हुई थी जेलम हमारी अजीजा थी उनकी पैदाइश के सिलसिले में वहाँ से फ़ोन आया बड़ी परेशानी का कि वो बच्चे तकलीफ बहुत बढ़ती जा रही है और बच्चा नहीं हो रहा मैंने कहातें बताओ उन्होंने जो अलामतें बताई वो कॉलोफाइलम की नहीं थी बल्कि जलसीमियम की थी मैंने कहा जलसीमियम की एक टू की खुराक फ़ौर दे दो और कुछ दवाएं मैंने उनके साथ पहले भेजी हुई थी उसमें वो दवा थी उनका साथ यही हुआ आधे घंटे के अंदर अंदर वो सारी तकलीफ खत्म नॉर्मल तरीके पर खुदा के फिर खुद से पैदाइश हो गई तो ऐसी दवाएं जो इमरजेंसी से ताल्लुक रखती हैं उनको तो आप घोट लें ऐसा दिमाग को नक्ष कर लें कि मरीज की तस्वीर के साथ बीमारी की तस्वीर ऐसी बन जाए एक देखें तो दूसरी जरूर याद आ जाए उस पर किताबें पढ़ने का वक्त नहीं होता आदमी के पास तो ये जो है एक्टिया ए इसकी इतनी अहम एक बात और इसका फ़ायदे वाली बात थी जो मैं बताना भूल गया था इसको याद रखें इसका और कॉलोफाइलम का फ़र्क क्या है कॉलोफाइलम में दर्दें यहाँ से होकर अंदर रानों के अंदर की तरफ हरकत करती हैं इसमें दर्दें जो हैं वो फैल जाती हैं जलसीमियम में क्या होता है जलसीमियम में अमूमन दर्दे जो हैं वो या कमर में टूटती हैं या बाहर की तरफ निकलती हैं ना तो जलसीमियम में नीचे जाकर पीछे से कमर से वापस चढ़ती हैं अजीब बात है कि कमर पे ज़्यादा जोर होता है और एक पॉइंट पर पहुंच के वापस पहुंच जा, चली, चलनी हो जाती है काली खाव में रानों के बाहर की तरफ से कॉलोफाइल और काली कार में ये फ़र्क है कोलोफाइलम राम के अंदर की तरफ दर्द हरकत करती है ए, काली कह कॉलोफाइल में काली काब में बाहर की तरफ कमर से पीछे बाहर बाहर निकल जाएगी और कुछ फ़ायदा नहीं होगा पस्टीला भी ऐसी दवा है जो बहुत मुफीद है यहाँ फ़र्क यह है कि पस्ट्रीला में दर्दें कम होती हैं और यही बीमारी है यानी कोई असाबी कमजोरी है ऐसी जिसके नतीजे में और डरी हुई होती है शदमरूब हो जाती है उसकी दर्दें जितनी होनी चाहिए उठती नहीं पर स्टीला अगर दो चार खुराकें दी जाएं बार बार तो ना सिर्फ ये कि मुनासिब दर्दों को उठाती है बल्कि दर्दों को कंट्रोल में भी रखती है और यहाँ इंग्लिस्तान में, में मेरे मेरे कई दफा तजुबे हुए हैं ऐसे ऐसी मरीजाएँ जिनको उन्होंने कह दिया था कि ऑपरेशन करना पड़ेगा उनको मैंने दवाई दिलवाई अलग फल से ठीक ठाक बच्चा को किसी ऑपरेशन की जरूरत नहीं पड़ी और उनकी रिपोर्ट ये थी कि आमतौर पर जो उनकी दस्ता तकलीफ में हुआ करती थी उसमें बहुत कम तकलीफ में खुदा के फल तो से बच्चा हो गया तो ये जो दवाएं हैं ना ऐसी किस्म की जो हंगामी ज़रूरत की दवाएं इनको आप लोगों को खास तौर पर जेहन रखने, जेहन रखना जहन नशीन रख करना चाहिए